नमस्ते दोस्तों, मैं जितेंद्र हूँ और आप सबका स्वागत करता हूँ। देख पा रहे हो आप जहाँ इस वक्त खूबसूरत बारिश हो रही है। बारिश का मौसम हमेशा से एक अलग ही सुकून और खुशी लेकर आता है। देखिए हमारे गांव में बारिश हो रही है, ठंड में भी और ज़्यादा सर्दी बढ़ चुकी है और बारिश के साथ हमारे गांव का माहौल कितना शांत और सुंदर लग रहा है। आप देख पा रहे हो, हर तरफ हरियाली है और मिट्टी की खुशबू एक अलग ही सुकून देती है। आप लोग अपने गांव या शहर में बारिश कैसे एंजॉय करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, यहीं तक थी एक छोटी सी झलक हमारे गांव की।